यात्रा बिहार में शुरू हुई इसको हमने नाम वोटर अधिकार यात्रा दिया यहां पे शिवसेना के नेता बैठे हैं महाराष्ट्र में एनसीपी, कांग्रेस पार्टी और शिवसेना से चुनाव चोरी किया गया था ये सेंट परसेंट सच है तकरीबन एक करोड़ नए वोटर लोकसभा चुनाव के बाद वोट वोट वोटर लिस्ट में जोड़े जाते हैं बढ़ाई बढ़ाए जाते हैं नए वोटर आके वोट करते हैं हमारे गठबंधन का जो वोट था जितना हमें लोकसभा में मिला उतना हमें विधानसभा में मिला एक वोट कम नहीं हुआ और सारे के सारे नए वोट बीजेपी के अलायंस के खाते में गए लोकसभा हम जीते विधानसभा में हमारी पार्टियां तीनों के तीनों मजबूत पार्टियां साफ हो गई क्यों क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने और बीजेपी ने मिलकर वोट चोरी की उसके बाद हमने साफ दिखाया महादेवापुरा में बेंगलोर सेंट्रल की सीट में हमने साफ दिखाया कि एक असेंबली में एक लाख से ज्यादा फर्जी वोटर थे बेंगलोर साउथ बेंगलोर सेंट्रल में सात विधानसभाएं हैं छह में हम जीतते हैं कांग्रेस पार्टी जीतती है जहां पे एक लाख फर्जी वोट थे वहां पे हम साफ हो जाते हैं और उसी असेंबली के कारण बीजेपी लोकसभा जीत जाती है हमने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखाया डेटा के साथ दिखाया इलेक्शन कमीशन हमें वोटर लिस्ट नहीं देती वीडियोग्राफी नहीं देती हमारे हमारे लोगों ने कागज की वोटर लिस्ट से फोटो मिला मिलाकर नाम मिला मिलाकर एड्रेस मिला मिलाकर यह काम किया चार महीने लगे सोलह सत्रह घंटे काम किया और हमने देश के सामने सबूत रखा ब्लैक एंड व्हाइट में हमने सबूत रखा बिहार के युवाओं को मैं कहना चाहता हूं ये बिल्कुल सही बात है देखिए वोट चोरी का मतलब अधिकार की चोरी वोट चोरी का मतलब आरक्षण की चोरी वोट चोरी का मतलब रोजगार की चोरी वोट चोरी का मतलब शिक्षा की चोरी वोट चोरी का मतलब लोकतंत्र की चोरी वोट चोरी का मतलब युवाओं के भविष्य की चोरी ये सिर्फ वोट नहीं ले रहे हैं ये आपकी जमीन आपका राशन कार्ड सब कुछ उठा ले जाएंगे अदानी अंबानी को दे देंगे भाइयों और बहनों जिन शक, जिन शक्तियों ने महात्मा गांधी की हत्या की वही शक्ति इस संविधान की अंबेडकर जी के संविधान की गांधी जी के संविधान की हत्या करने की कोशिश कर रहे हैं हम इनको संविधान की हत्या नहीं करने देंगे कुछ भी हो जाए नहीं करने देंगे इसलिए हमने बिहार में यात्रा की और आपका क्या जबरदस्त रिस्पांस आया बिहार का युवा युवा सारे के सारे युवा खड़े हो गए छोटे छोटे बच्चे जीप के पास आते थे कहते थे वोट चोर वोट चोर वोट चोर नारा फैल गया है और बीच में बीजेपी के लोग काले झंडे दिखा रहे हैं है ना अब मैं बीजेपी से कहना चाहता हूं अच्छी तरह सुन लीजिए बीजेपी के लोग अच्छी तरह सुन लीजिए भैया एटम बम का नाम सुना है आपने सुना है एटम बम का नाम उससे बड़ा क्या होता है उससे बड़ा क्या होता है एटम बम से बड़ा हाइड्रोजन बम होता है होता है नहीं होता है माधवापुरा में हमने एटम बम दिखाया था बीजेपी के लोगों तैयार हो जाओ हाइड्रोजन बम आ रहा है हाइड्रोजन बम आ रहा है तैयार हो जाइए आपकी जो सच्चाई है वोट चोरी की सच्चाई है वो पूरे देश को पता लगने जा रही है राइट right? बिहार की जनता बिहार के युवा बिहार के महिलाओं से मैं धन्यवाद करना चाहता हूं यह क्रांतिकारी प्रदेश है इसने पूरे देश को मैसेज दिया कि वोट चोरी नहीं होने देंगे और ये जो आपने बिहार में किया है हमारी जो मदद की ये पूरे देश में फैल गई है कोने कोने में फैल गई है आने वाले समय में मैं आपको गारंटी करके दे रहा हूं हाइड्रोजन बॉम्ब के बाद नरेंद्र मोदी जी अपना चेहरा इस देश को नहीं दिखा पाएंगे नमस्कार जय हिंद जय बिहार